हेलो दोस्तों, यदि आपसे किसी कार की नॉर्मल स्पीड के बारे में पूछा जाए तो आप बता दोगे। लेकिन ये क्या आपको पता है कि हमारी छींक के समय जो वायु बाहर निकलती है उसकी स्पीड कितनी होती है? तो चलिए मैं बताता हूँ। उसकी स्पीड 40 मीटर पर हावर या 64 किलोमीटर पर घंटा होती है, जो कि बहुत तेज़ है। उस समय हमारी आँखें बंद हो जाती है, क्योंकि ये इतना तेज़ होता है कि यदि हमारी आँखें खुली रहे तो हमारी आँखें बाहर निकल सकती है, जो कि बहुत खतरनाक है। तो कैसा लगा ये अमेजिंग फैक्ट?